ये देखो बच्चों, ये है स्पैरो। स्पैरो को हिंदी में गौरैया कहते हैं। ये है बच्चों क्रो। क्रो को हिंदी में कौआ कहते हैं। ये है बच्चों पीकॉक। पीकॉक को हिंदी में मोर कहते हैं। ये है बच्चों पैरट। पैरट को हिंदी में तोता कहते हैं। ये है बच्चों पिजन। पिजन को हिंदी में कबूतर कहते हैं। ये है बच्चों ईगल। ईगल को हिंदी में चील कहते हैं। ये है बच्चों वल्चर। वल्चर को हिंदी में गिद्ध कहते हैं। ये है बच्चों आउल। आउल को हिंदी में उल्लू कहते हैं। ये है बच्चों किंगफिशर। किंगफिशर को हिंदी में रामचरैया कहते हैं। ये है बच्चों वुडपैकर। वुडपैकर को हिंदी में कठफोबड़ा कहते हैं। ये है बच्चों डक। डक को हिंदी में बत्तख कहते हैं। ये है बच्चों स्वैन। स्वैन को हिंदी में हंस कहते हैं। ये है बच्चों हैन। हैन को हिंदी में मुर्गी कहते हैं। ये है बच्चों रूस्टर। रूस्टर को हिंदी में मुर्गा कहते हैं। ये है बच्चों क्रैन। क्रैन को हिंदी में सारस कहते हैं। ये है बच्चों कूकू। कूकू को हिंदी में कोयल कहते हैं। ये है बच्चों मैना। मैना को हिंदी में मैना कहते हैं। ये है बच्चों हॉक। हॉक को हिंदी में बाज कहते हैं। ये है बच्चों फ्लेमिंगो। फ्लेमिंगो को हिंदी में राजहंस कहते हैं। ये है बच्चों पैगुइन। पैगुइन को हिंदी में पैगुइन कहते हैं।